जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मास्टर जी ऑफिशियल। हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियो मिल सके। आज हमने बात करनी है कि अगर हमारे ये टर्मिनल जल जाते हैं, टर्मिनल ख़राब हो जाते हैं, तो सारे जो हैं वो चेंज करने की बजाय हमें क्या करना चाहिए कि हमें एक दो चेंज करें। ये पूरी स्ट्रिप तो बहुत महंगी है। अब पूरी स्ट्रिप को हम कैसे चेंज करें, कैसे इतने पैसे लगाएं। अब ये एक टर्मिनल ख़राब है तो इसको रिप्लेस करने का, चेंज करने का तरीका मैं आपको इजीली बताऊंगा। आपने इन्वर्टर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो टर्मिनल है उसको रीशोल्ड करना है। रीशोल्ड करके गर्म करना है और ऊपर से किसी भी चीज़ से दबाना है तो वो आपको नीचे मिल जाएगा। ठीक है। उसकी जगह से किसी पुरानी स्ट्रिप से या नई स्ट्रिप से एक आप ये टर्मिनल को निकालेंगे। टर्मिनल निकाल के वहाँ पे लगा देंगे जहाँ ये टर्मिनल जला हुआ है, ख़राब हुआ है। ये टर्मिनल हम निकालने लगे हैं, इसको हम करेंगे अच्छे तरीके से रीसोल्ड। रीसोल्ड करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो कली है या जो काविया है उसकी मदद से ये हमारी जो है निकल जाएगी। जैसे जैसे आप इसको करते जाएंगे ये गर्म होगा, उसके बाद आप इसको निकाल देंगे। इसको अच्छे तरीके से रीसोल्ड करें। काविया थोड़ा सा ठंडा है, इसको फुल गर्म हो जाएगा। आप इसको थोड़ा सा करेंगे और ऊपर से दबाएंगे तो टर्मिनल नीचे निकल जाएगा। ये देखें, ये नीचे निकल जाएगा। उसके बाद आपने कोई भी स्ट्रिप लेनी है, उसमें से आपने टर्मिनल को निकाल देना है। आप खुद देख ले, ये स्ट्रिप हमने पुरानी ली है, इसमें से एक टर्मिनल निकाल लिया है और यही टर्मिनल वहाँ पे जाकर हमने ऐड करना है। ऐड करने के बाद हमने उसको रीसोल्ड कर देना है। रीसोल्ड करने के बाद हमारा ये जो काम है ये कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे हमने इसको करना है। अगर थोड़ा बहुत कोई फिटिंग में प्रॉब्लम है तो आप आगे पीछे से इसको साफ़ कर लें और उसके बाद इसको लगा दें। इतना सा काम है। और ये काम करवाने के लिए अगर आप किसी के पास जाते हैं तो आपको पूरी स्ट्रिप के पैसे देने पड़ते हैं, लेकिन आप खुद रिप्लेस नहीं कर सकते। लेकिन आपको इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया है कि कोई एक भी आप चेंज कर सकते हैं। ये हमने चेंज किया, अब इसके अंदर लगा दिया। अब हम नीचे से इसको रीसोल्ड कर देंगे। ठीक है, इसको हम रीसोल्ड करेंगे तो ये फिक्स हो जाएगा। आप देख लें, ये हमने क्लैरिफिकेशन करने के बाद ये हमने आपको एक टर्मिनल चेंज करने का तरीका बताया है। 2 ख़राब है तो 2 करने का, 4 ख़राब है 4 ख़राब करने चेंज करने का। अब ये नहीं है कि आप इसको सारा ही चेंज करवाएं तो आपको 2-4 हज़ार रुपये का लॉस हो सकता है। तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आपने एक टर्मिनल है तो एक करवाएं, उसके बाद इसको आप रीसोल्ड करते हैं। अच्छे से रीसोल्ड करने के बाद हम आपको चेक करवाएंगे। इसके ऊपर लोड डाल के चला कर ये देखो जी, ये रीसोल्ड हो गया। उसके बाद हम इसकी फ़िटिंग करेंगे। फ़िटिंग करने के बाद हम इसको करंट देंगे। करंट देने के बाद इसका डिस्प्ले चेक करेंगे। अगर आपका ओके हो जाएगा तो आप समझ लेना कि हम अलग-अलग टर्मिनल रिप्लेस कर सकते हैं। कोई इतना ज़्यादा पीएलसी प्रोग्रामिंग नहीं है कि हमें ज़रूर ही जो है वो मिस्त्री के पास जाना पड़ेगा। आप वैसे कहीं चक्कर लगाएं, एक स्ट्रिप या एक टर्मिनल किसी दोस्त या शॉप वाले जानने ही वाले होंगे उससे लें और ख़ुद इसको रिप्लेस करें और अपने पैसे बचाएं। तो आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए बड़ी फ़ायदेमंद है तो इसको लाइक एंड शेयर करें और जिनको फ़ायदा हो गया वो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हमने ये फ़िट करने के बाद इसको उसी टर्मिनल पे लगा के इसको ऑन कर दिया है। आप ख़ुद देख सकते हैं कि ये हमारा इन्वर्टर ऑन हो गया है। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है, कोई मसला पेश आ रहा है, वो फ्रीली, किसी चीज़ की परेशानी नहीं है, बग़ैर पैसों के अगर मिस कॉल भी करेगा आप उसको कॉल करके फ्रीली बताया जाएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब लाजमी कर दिया।